Hi guys, so today is the second episode of how to save your baby from getting infection in the rainy season। तो रेनी सीजन में आप बेबी को इन्फेक्शन से बचाने के लिए आपको क्या करना है, बेबी को कभी भी बाहर का फूड नहीं देना है। लाइक अगर आपका टोडलर बेबी है 1 ईयर प्लस का है तो आपको बाहर का जो फूड है वो रेनी सीजन में स्ट्रिक्टली अवॉइड करना है बेबीज़ के लिए। आप जो बाहर का जंक फूड है, तला भुना चीज़ें हैं वो बेबी को ना दें। आप बेबी को घर का बना हुआ साफ़ सुथरा खाना ही दें, क्योंकि रेनी सीजन में जो बैक्टीरिया है वो सबसे जल्दी पनपते हैं खाने में। एंड बाहर के खाने में इतनी साफ़ सफाई नहीं होती। घर पे हम क्लीन वाटर यूज़ करते हैं। घर बाहर आपको कैसा पानी यूज़ हो रहा है, कैसी सब्जियां यूज़ हो रही हैं, धो रहे हैं या नहीं धो रहे, आपको कुछ भी आइडिया नहीं होता है। तो इसलिए आपको बेबी को ना इन 3-4 महीने में ना बाहर का फूड देना बिल्कुल अवॉइड करना है। घर का साफ़ सुथरा खाना ही बेबी को बना के खिलाएं। इससे आप अपने बेबी को बीमार होने से बचा सकते हैं, इन्फेक्शन होने से बचा सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। बाय बाय।